उधर सरकार क्रिप्टो करेंसी से होने वाली कमाई पर टैक्स लगाएगी। सीबीडीटी के चेयरमैन सुशील चंद्रा ने हमसे खास बातचीत में ये जानकारी दी। उन्होंने कहा कि देश में करीब 4 लाख लोग क्रिप्टो करेंसी में निवेश कर रहे हैं। जितने भी एक्सचेंजेस में क्रिप्टो करेंसी का वर्क चल रहा था उसको हमने सर्वे किया एंड वी हैव फाउंड दैट समथिंग अराउंड 4 लाख पर्संस हैव इन्वेस्टेड इनटू दिस बिटकॉइंस एंड क्रिप्टो करेंसी थ्रू लीगल रूट मतलब कि केवाईसी है, सब कुछ है, टैक्स दे रहे हैं। नहीं, लोग वी कुड ट्रैक दोस पर्संस, हम लोगों तक पहुंच पा रहे हैं, उनको नोटिस भी दे रहे हैं जिनका कि अगर रुपया सही तरह से नहीं इन्वेस्ट किया गया है या जो अनडिस्क्लोज्ड इनकम से है, वो जो निवेश किया गया है वो भी टैक्स किया जाएगा और जो उसको फायदा हुआ है वो कैपिटल गेन के तौर पर टैक्स किया जाएगा। इस पूरे सर्वे में या रिसर्च में आपको कहीं दिखा भी कि ब्लैक मनी का एक जरिया बनता जा रहा है? कुछ लोगों कुछ जगह हमने पाया ये, जैसे कि अभी हम लोगों ने किया है सर्वे, तो वी फाउंड समथिंग अराउंड 100 करोड़ इन्वेस्टमेंट हैज बीन डन व्हिच इज नॉट फ्रॉम द डिस्क्लोज्ड सोर्सेस, सो वी आर टेकिंग एक्शंस अगेंस्ट दैट। तो साफ है, सरकार बिटकॉइन से होने वाली कमाई पर टैक्स वसूलेगी और बिटकॉइन से मुनाफे पर टैक्स लगाकर सरकार अपनी कमाई की तो सोच ही रही है, साथ ही वो इसे रेगुलेट करने की भी योजना बना रही है। बजट के बाद ओपन हाउस में आर्थिक मामलों के सचिव सुभाष चंद्र गर्ग ने बताया कि इस पर काम चल रहा है। सरकार को डर है कि नोटबंदी के बाद लोग इसमें अपनी ब्लैक मनी का इस्तेमाल कर रहे हैं।